दोस्तों क्या होगा अगर हम ट्रैक्टर के आगे वाले और पीछे वाले टायर को टेप की मदद से चिपका दिए। चलिए देखते हैं। आज की एक्सपेरिमेंट बहुत ही कमाल की होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। दरअसल इस एक्सपेरिमेंट को किया है फेमस यूट्यूबर द एक्सपेरिमेंट किंग यूट्यूब चैनल वालों ने, तो क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है। दोस्तों फाइनली बहुत ही मेहनत के बाद ट्रैक्टर के दोनों टायर को टेप से चिपका दिया। कि अगर ये वीडियो आपको जरा सी भी अच्छी लगे तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक करना, और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उनको दिल से सलाम, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों जब ट्रैक्टर को चलाया गया बहुत आसानी से ये टेप को तोड़ नहीं पाया, लेकिन बहुत कोशिश के बाद वो टेप को तोड़ दिया। ऐसे आपको इस एक्सपेरिमेंट कैसे लगी कमेंट में जरूर